टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम अपने फ्रिज को दुकान में शिफ्ट कर रहे हैं। देखिए कैसे शिफ्ट कर रहे हैं हम। तो वीडियो को एंड तक देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए इसी फ्रिज को हम दुकान में शिफ्ट करेंगे। तो देखिए कैसे शिफ्ट करते हैं। तो देखिए ये देखिए हमारा नया फ्रिज है जो घर में रखा हुआ था, जगह नहीं होने के कारण वो तो दुकान बन चुका है। तो अभी हम इसे शिफ्ट करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। फ्रिज को हमने स्प्राइट का फ्रिज को हमने दुकान में सेट कर दिया। माँ दुर्गा वैरायटी सेटिंग कर रहे हैं दुकान के अंदर, माँ दुर्गा वैरायटी स्टोर के अंदर। मालिक है सूरज, मालिक तो यहाँ पर माँ दुर्गा वैरायटी स्टोर। कैमरामैन, हाँ कैमरामैन सूरज कुमार जी है, वीडियो बना रहे हैं, जो वीडियो बना रहे हैं और हमारे कोका कोला कंपनी के प्रचार कर